हेलो दोस्तों, बाइक के अंदर से कट कट की आवाज़ आने लगती है। बाइक हम लेकर चलते हैं, गियर डालते हैं तब आवाज़ आने लगती है। तो दोस्तों क्या होता है कि इसकी चैन स्पॉकेट गरारी जो कि देख सकते हैं ये कट जाती है, तो हम इसको चेंज करने वाले हैं। देख सकते हैं किस तरीके से इसके दांते ख़राब हो चुके हैं और कटने की वजह से कट कट की आवाज़ करने लगती है। तो दोस्तों हम लेकर आए हैं TVS की ओरिजिनल चैन स्पॉकेट गरारी, इस तरीके से होती है। तो हम इसको बाइक के अंदर फिटिंग करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों कैसे फिटिंग करते हैं। तो चैन में से कट कट की आवाज़ आनी बंद हो जाएगी। तो दोस्तों इसके अंदर क्या है कि इसके दांते ख़राब हो गए हैं, जो कि ये मुड़ जाते हैं और मुड़ने की वजह से चैन में से कटर कटर की आवाज़ आने लगती है। इस तरीके से देख सकते हैं दोनों का कॉम्बिनेशन किस तरीके से है। तो हम चैन को अच्छे तरीके से, इस पॉकेट को इस तरीके से बाइक के अंदर फिटिंग कर देंगे, जो कि देख सकते हैं बड़ी आसानी के साथ हमारी चैन स्पॉकेट गरारी इस तरीके से चैन को ढीली करने के बाद बाइक में फिटिंग हो जाएगी। तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करें।